نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وقال تعالى ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم محترم بزرگوں اور دوستو یہ پروگرام بڑے تاریخی پروگرام ہے بڑے بڑے اولیاء اور علماء نے اس اسٹیج سے شرکت کی ہے اور آپ کو خطاب کیا ہے جب سے میں نے کچھ شعور سنبھالا تو کانپور شہر کے جن مخصوص جلسوں کا تذکرہ سنتے چلے آئے ان میں سے ایک یہ آپ کا پروگرام ہے اور بارہا مرتبہ آپ کے سامنے نعت پاک کے لیے حاضری ہوئی ہے بڑے بڑے اکابر اس علاقے میں تشریف لائے فقیہ الامت دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم حضرت مفتی محمود حسن گنگوہی رحمت اللہ علیہ فدائے ملت حضرت مولانا سید اسد مدنی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا قاری سید صدیق احمد صاحب باندوی رحمت اللہ علیہ ان حضرات کا بارہا اس علاقے میں آنا جانا تھا اور آپ حضرات کا بھی ان سے بڑا غیر معمولی تعلق تھا اس حیثیت سے یہ پروگرام بھی بڑا تاریخی ہے اور یہ علاقہ بھی بڑا تاریخی ہے یوں کہا جائے کہ شہر کانپور کے مسلمانوں کے وہ علاقے جو قوم مسلم کو لیڈ کرتے ہیں ان میں سے ایک کرنیل گنج ہے تو غلط نہیں ہوگا کرونا آیا دو سال کے لیے ایسا لگا جیسے دنیا تھم سی گئی ہے اور اسی دوران ہمارے بڑے اکابر بھی دنیا سے گئے 2018 میں حضرت مولانا انوار احمد صاحب جامعی رحمت اللہ علیہ دنیا سے تشریف لے گئے 17 کے اخیر میں 2019 میں آبرو شہر حضرت مفتی منظور احمد صاحب مدائنی تشریف لے گئے اور 2020 میں والد صاحب بھی دنیا سے چلے گئے گویا کہ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارا شہر بڑوں کی سرپرستی سے خالی ہو گیا لیکن اس کے باوجود الحمدللہ آپ کا اس بیداری کا اظہار کرنا اور اسی طرح ان جلسوں کو منعقد کرنا اور اسی طرح یہ رونق اس سے پتہ چلتا ہے کہ انشاءاللہ یہ جلسے یہ رونق اور آپ حضرات کی یہ بیداری تا قیامت باقی رہے گی انشاءاللہ یہ اجلاس سیرت النبی اور سیرت صحابہ کے عنوان سے ایک زمانے سے منعقد ہو رہے ہیں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو آپ کی سیرت کو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے اسوہ اور نمونہ قرار دیا ہے آپ کو آئیڈیا قرار دیا ہے چنانچہ قرآن کریم نے ارشاد فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کہ تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ موجود ہے اب ظاہر سی بات ہے ایک انسان کی زندگی میں بے شمار مراحل آتے ہیں طرح طرح کی سچویشن وہ فیس کرتا ہے تو ہر سچویشن سے نکلنے کا حل یہ آپ کی سیرت میں موجود ہونا چاہیے ہماری آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم ہر سچویشن میں یہ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں کیا رہنمائی مل رہی ہے اس وقت ہندوستان کا مسلمان جس صورتحال سے گزر رہا ہے جس سچویشن کو فیس کر رہا ہے
वो बहुत नाजुक है, आजमाइश का दौर है, हर तरफ से ताने बर्दाश्त कर रहा है फिर भी सब्र कर रहा है, और समझ में नहीं आता कि आइंदा मुस्तकबिल क्या होगा, हमें क्या करना चाहिए। हम गौर करें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मक्की जिंदगी थी वो हमारे आज के दौर से बहुत मेल खाती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत मिलने के बाद 13 साल मक्के मुकर्रमा में गुजारे, तकलीफें बर्दाश्त की, कुर्बानियां दी, मजालिम सहे, ताने बर्दाश्त किए, खुद को तकलीफ पहुंचाई, अपने साथियों को तकलीफ पहुंचाई, अपने घर वालों को तकलीफ पहुंचाई, लेकिन उसके बाद आपने सब्र किया, अपने मिशन पर पूरे उतरे, अपनी जिम्मेदारी अदा की, तो फिर आज 1400 साल के बाद अरब से 4000 किलोमीटर 8000 किलोमीटर दूर बैठकर हम यहाँ रात की तारीकी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा कर रहे हैं। तसव्वुर कीजिए कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में थे और खुलकर नमाज तक पढ़ने पर पाबंदी थी, तो किसी ने सोचा होगा कि इन्हीं का दीन, इन्हीं का लाया हुआ कलमा पूरी दुनिया में इस तरह पढ़ा जाएगा, इस तरह तज़किरा किया जाएगा, इस तरह आपकी तालीमात बयान की जाएंगी, इस तरह आप पर नाते पढ़ी जाएंगी यहां से मीलों दूर। किसी ने नहीं सोचा होगा वो क्या किरदार था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या तरीका इख्तियार किया। ये बात समझने की है कि मुसलमान, ये मुसलमान होने की हैसियत से दीगर कौमों से मुमताज है। मुसलमानों की अपनी कुछ जिम्मेदारी है, मुसलमानों का अपना कुछ फरीजा है, और ये बात अच्छी तरीके से हमें अपने जहनों में बिठानी चाहिए कि जब तक जिम्मेदारी अदा होती रहेगी तब तक हम किसी लायक रहेंगे, हमारी हैसियत बाकी रहेगी, हमारी अहमियत बाकी रहेगी। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिह। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया में भेजा है तमाम अदियान पर गालिब होने के लिए, गालिब आने के लिए। इस्लाम आया है तमाम अदियान पर गालिब आने के लिए और गालिब होकर रहेगा। कुरान करीम में अल्लाह मुसलमानों से खिताब फरमा रहे हैं, वला तहिनू वला तहज़नू, डरने की जरूरत नहीं, गम करने की जरूरत नहीं। देखो कामयाब तुम्ही को होना है, बस शर्त यह है कि तुम सच्चे पक्के मुसलमान रहो। आज हम जिन हालात से गुजर रहे हैं ऐसा नहीं है कि ये कोई इत्तेफाकी हालात है, अचानक आ गए। हम तारीख का मुताला करें, अल्लाह ताला ने दुनिया को दार इम्तिहान बनाया है। मुझे कोई बहुत लंबा चौड़ा बयान नहीं करना, हम जिन हालात से गुजर रहे हैं सीरत से हमें क्या रहनुमाई मिलती है, सीरत में हमारे लिए क्या सोल्यूशन मौजूद है। अल्लाह ताला ने दुनिया को दारुल इम्तिहान बनाया है, दुनिया को आजमाइश की जगह बनाया है, यहां आराम करने के लिए नहीं भेजा, परेशानियां आने ही आना है, दुश्वारियां आने ही आना है। अल्लाह ने तय कर दिया है, लिख दिया है कि तुम्हें आजमाया जाएगा, और अल्लाह की यह सुन्नत है कि अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों को आजमाते हैं। जलीलुल कद्र नबी हैं, अल्लाह के दोस्त हैं सैयदना हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, उनके वाकयात आपने बारहा पढ़े और बारहा सुने होंगे। कभी इस हवाले से भी गौर कीजिए कि अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी, चहीते नबी, जिन्हें खलीलुल्लाह कहा गया, अल्लाह ने अपना दोस्त कहा, और ऐसे जलीलुल कद्र नबी जो खुद नबी, बेटा नबी, दो बेटे हैं दोनों नबी, पोता नबी, पड़ पोता नबी,
ऐसे जलीलुल कद्र नबी अल्लाह ने उनको कैसा आजमाया, हम आप तो उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकते। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे हजरत इसहाक नबी हैं, हजरत इस्माइल नबी हैं। हजरत इस्माइल की नस्ल से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और हजरत इसहाक की नस्ल से हजारों अंबियाए किराम तशरीफ लाए। कोई अंदाजा कर सकता है हजरत इब्राहिम के मकाम का, लेकिन अल्लाह ने जैसा आजमाया उनको, हमारे आपके लिए उसमें नसीहत मौजूद है। मुशरिक घर में पैदा हुआ, बुतों के घर में पैदा हुआ, अल्लाह ने हुक्म दिया शिर्क की मुखालिफत करो, तौहीद की दावत दो। अल्लाह के हुक्म पर अल्लाह के दोस्त ऐसे जलीलुल कद्र पैगंबर शिर्क की मुखालिफत कर रहे हैं, तौहीद की दावत दे रहे हैं, घर से निकाल दिए गए, आग में डाल दिए गए। ये कोई कंबड़ी आजमाइश है? किसके हुक्म पर कर रहे हैं और कौन कर रहा है? हमारी आपकी कोई हैसियत है अंबिया के सामने? पूरी उम्मत मिलकर भी किसी नबी के पैर के धूल के बराबर नहीं हो सकती। और हजरत इब्राहिम अल्लाह के ऐसे जलीलुल कद्र पैगंबर जिन्हें अल्लाह ने अपना दोस्त कहा, खलीलुल्लाह कहा, और अल्लाह ही के हुक्म पर वो तौहीद की दावत देने के लिए निकले और अल्लाह उनको ऐसा आजमा रहे कि उनको घर से निकाल दिया गया। क्या अल्लाह ताला चाहते तो कोई उनको निकाल पाता घर से? लेकिन अल्लाह आजमा रहे हमें आपको बताने के लिए कि दीन के रास्ते में, सच्चाई के रास्ते में परेशानी तो बर्दाश्त करनी ही पड़ेगी। नमरूद से मुकाबला हुआ, हार गया वो, जवाब नहीं दे पाया। जालिमों का ये हमेशा से तरीका रहा है, जब लाजवाब हो जाते हैं तो जुल्म करते हैं। उसने आग जलवाई और ऐसी आग जलवाई कि कई दिनों तक दहकती रही। ऐसे उसके ऊंचे शोले थे कि ऊपर से कोई परिंदा निकल जाए तो जिंदा ना बचे। और हजरत इब्राहिम को किस तरह आग में डाला गया कि किसी की हिम्मत नहीं थी कि वो आग तक पहुंचा सके। जिस तरह गुलैल होती है उस तरह एक बड़ी गुलैल बनवाई गई और हजरत इब्राहिम को उसमें रखकर आग में फेंका गया। वो अलग बात है कि आग ने आपको जलाया नहीं, लेकिन आजमाइश आई। बड़े हुए, शादी हुई, दूध पीता बच्चा है। एक तो अल्लाह ने इंतहाई बुजुर्गी के आलम में आपको औलाद दी, औलाद नहीं थी आपकी, दुआ मांगते थे, औलाद हुई तो हुक्म दे दिया कि इसे जाके जंगल में छोड़ो, सहरा में छोड़ो, अकेले बीवी बच्चों को छोड़ो। जरा अपने दिल पे हाथ रख के सोचिए, हमारे छोटे से बच्चों को किसी के बाद कोई कह दे कि इसको जाके जरा चौराहे तक छोड़ाओ अकेले, हमसे हो पाएगा? और अल्लाह अपने दोस्त को सिखा रहे हैं कि अपने बीवी बच्चों को जाके अकेले सहरा में छोड़ाओ। ये भी आजमाइश बर्दाश्त की। वही बेटा बड़ा हुआ, थोड़ा सा साथ में चलने फिरने के काबिल हुआ तो अल्लाह कह रहे अपने हाथ से जिबा करो। जिनको अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है, जरा तसव्वुर करें कि अपनी औलाद की गर्दन पे छुरी चला रहे हो, तसव्वुर से रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और अल्लाह के जलीलुल कद्र नबी खलीलुल्लाह, अल्लाह के दोस्त जो खुद नबी, जिनके बेटे दोनों नबी, जिनके पोते नबी, जिनके पड़पोते नबी, जिनके एक बेटे की नस्ल में हजारों अंबिया पैदा हुए हों और जिनके एक बेटे की नस्ल से खातमुन नबियीन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ लाए हैं, जब अल्लाह उनको ऐसा आजमा रहे हैं तो हमारी आपकी क्या हैसियत है? खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का मुताला करें। 40 साल तक मक्के में आप रह रहे हैं, आपको सादिको अमीन कहा जा रहा है, आपसे फैसले करवाए जा रहे हैं, आपके पास अमानतें रखवाई जा रही हैं, आपको एहतराम किया जा रहा है, लेकिन जैसे ही आप कलमे की दावत दे रहे हैं तो पूरा मक्का आपका दुश्मन हो गया कि नहीं हो गया? 3 साल तक आपका बॉयकॉट किया गया कि नहीं किया गया? ताइफ गए तो पत्थर मार मार कर आपको लहूलुहान किया गया कि नहीं किया गया? आपके घर के बाहर
जान से मारने के लिए पहले बिठाया गया कि नहीं बिठाया गया? रसूलुल्लाह खाने काबा में नमाज पढ़ रहे हैं, आप पर आकर कोई बोझ डाल दिया गया, आपको तकलीफ पहुंचाई गई, ये सब कुछ हुआ कि नहीं हुआ? अपना वतन छोड़कर रसूलुल्लाह को हिजरत करनी पड़ी कि नहीं पड़ी? किसके साथ ये आसमाइश आ रही है? किसके साथ ये मामला है? जो कायनात के सरदार हैं, जो सारे नबियों के सरदार हैं, जो अल्लाह के महबूब हैं, लाडले हैं, दुलारे हैं, जिनके सदके में ये कायनात बनी, अगर अल्लाह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न भेजना होता तो ये दुनिया ना बनाते, जिनके एक इशारे पर सारे दुश्मन तमाम बर्बाद कर दिए जाते। ताइफ में फरिश्ता आया तो ही नहीं आया था पूछने के लिए कि आप इशारा तो कीजिए, इनको दो पहाड़ों के बीच में मसल दिया जाएगा। आपने गजबात किए, आपने जख्म खाए, आपके दांत मुबारक शहीद हुए, आपको मेंटली टॉर्चर किया गया, सब कुछ हुआ, आपने बर्दाश्त किया कि नहीं किया? जब अल्लाह के महबूब नबी के साथ ये आजमाइश आ रही है, हमारी आप में कोई औकात है? हमारी आप में कोई हैसियत है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन की खातिर जितनी तकलीफें सारे अंबिया ने बर्दाश्त की हैं, उनमें सबसे ज्यादा आजमाइशें मेरे साथ आई। सब कुछ बर्दाश्त किया। अल्लाह का ये तरीका है कि वो अपने महबूब बंदों को आजमाते हैं, परेशान करने के लिए नहीं, दर्जात बढ़ाने के लिए, उनकी नेकियां बढ़ाने के लिए। जाहिर सी बात है, ये दुनिया दार इम्तिहान है, ये उम्मत अल्लाह के महबूब नबी की उम्मत है, अल्लाह को इस उम्मत से मोहब्बत है, अल्लाह इस उम्मत के दर्जात बढ़ाना चाहते हैं, इसलिए आजमाइशें भेजते हैं। और कुरान में अल्लाह ने ऐलान फरमाया है, कानूनी किताब है कुरान, कुरान तिलावत के लिए भी है, कुरान समझने के लिए भी है, कुरान अमल करने के लिए भी है, कुरान एक कानून है कयामत तक आने वाले इंसानों के लिए। कुरान ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह के बोल है कुरान में और दूसरी आसमानी किताबों में, एक बुनियादी फर्क है, ये दूसरी आसमानी किताबें किताब है, लेकिन कुरान ये अल्लाह का कलाम है, अल्लाह के बोल है। उस कुरान में अल्लाह फरमा रहे, क्या फरमा रहे? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ, हम तुम्हें आजमाएंगे डर के जरिए। आज अपने हालात का जायजा लीजिए, डर का माहौल है कि नहीं? وَالْجُوعِ, हम तुम्हें आजमाएंगे भूख के जरिए। आज कारोबार में नुकसान हो रहा है कि नहीं हो रहा? आज बेरोजगारी अपने चरम पर है कि नहीं? وَنَفْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ, माल में कभी के जरिए से आजमाएंगे, जानों में कभी के जरिए से आजमाएंगे, फलों में कभी के जरिए से आजमाएंगे। ये कौन कह रहा है? ये कौन कह रहा है? अल्लाह कह रहे हैं। दुनिया की कोई ताकत इस आजमाइश को रोक सकती है? हमारे आपके चीखने चिल्लाने से, रोने धोने से ये आजमाइशें रुक सकती हैं? अल्लाह ने फैसला कर दिया और अल्लाह अपने पसंदीदा बंदों को आजमाते हैं। जब हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आजमाया गया, जब अल्लाह के खलील दोस्त सैयदना हजरत इब्राहिम की ऐसी आजमाइश हुई, तो ये उम्मत भी अल्लाह की महबूब उम्मत है, अल्लाह के लाडले नबी की उम्मत है, जिसको भी अल्लाह आजमाएंगे और अल्लाह आजमा रहे हैं। ये आजमाइशें हमेशा गुनाहों की वजह से नहीं आती, ये आजमाइशें हमेशा नाफरमानियों की वजह से नहीं आती। सारी दुनिया हाथों में तस्बीह ले ले, मस्जिदों में बैठ जाए, गुनाह करना छोड़ दे, खालिस अल्लाह अल्लाह करे, तब भी ये आजमाइशें आएंगी। नोट कर लीजिए, जब ये चीज तय हो गई है कि हमें आजमाया जाना है, हमारा इम्तिहान होना है, तो फिर रोना धोना चाहिए या इस सिचुएशन में हमें करना क्या है उस पर गौर करना चाहिए? हालात बनाना, हालात बिगाड़ना,
लोगों को हुकूमतें देना, हुकूमतें छीनना, उनके दिलों में नरमी डालना, उनके दिलों में सख्ती डालना, ये अल्लाह का काम है। वो अल्लाह पर छोड़ दें, हमारा क्या काम है उस पर गौर करें, हमें क्या जिम्मेदारी दी गई है उस पर गौर करें। कुरान करीम में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमा रहे हैं, कुंतुम खैरा उम्मा, ऐ मुसलमानों तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम सारे इंसानों की तरह नहीं हो, तुम में इंसान होने की हैसियत से तो सब बराबर है, कोई ऊंच नीच नहीं, लेकिन तुमने कलमा पढ़ा है कुरान मोहम्मद रसूलुल्लाह का, तुम उनकी उम्मत में दाखिल हो, तुम्हारा मकाम थोड़ा सा अलग है, कुंतुम खैरा उम्मा, तुम बेहतरीन उम्मत हो। जब अल्लाह ने ये मनसब दे दिया बेहतरीन उम्मत होने का, जब कोई ओहदा मिलता है तो साथ में जिम्मेदारी मिलती है कि नहीं मिलती? कोई पार्षद बन जाए, कोई विधायक बन जाए, तो उसके साथ साथ जिम्मेदारी जुड़ती है। आगे अल्लाह ने जिम्मेदारी बयान की, क्या बयान किया सुनिए, क्या के मुसलमानों, अगर हम बेहतरीन उम्मत है तो हमारे साथ भी जिम्मेदारी जुड़ी हुई है, और इस जिम्मेदारी से किसी भी हालात में हम दस्तबरदार नहीं हो सकते। फरमाया उखरिजत लिन्नास, तुम्हारा काम इंसानों को फायदा पहुंचाना है। किसको किसको फायदा पहुंचाना है? इंसानों को, खाली मुसलमानों को नहीं। गौर कीजिएगा, उखरिजत लिन्नास, तुम्हारा काम इंसानों को फायदा पहुंचाना है। आज हम गौर करें कितना फायदा पहुंचा रहे, कितना फायदा पहुंचा रहे। एक जमाना था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम लेना दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस सदरुल मुदर्रिसीन शेखुल इस्लाम शेखुल अरबी वल अदब सैयदना हजरत हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ट्रेन में सफर कर रहे हैं, बगल वाली सीट में सरदार जी एक अपनी फैमिली के साथ बैठे। हजरत ने महसूस किया कि ये बार बार जाते हैं वापस आ जाते हैं, कुछ तो गड़बड़ है। जाकर देखा तो इस्तिंजा खाना ट्रेन का बड़ा गंदा हो रहा था। ये किसकी बात बता रहा हूं आपको? दारुल उलूम देवबंद के शेखुल हदीस 18 साल तक जिन्होंने मस्जिद नबवी में हदीस की किताबें पढ़ाई में दर्श दिया है, दीगर आज के जब बुखारी वगैरह पढ़ाई जाती है तो हदीस आती है तो कहा जाता है काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जब पढ़ाते थे तो फरमाते थे काला हाजर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस नबी ने यह बात कही है। वो हुसैन अहमद मदनी अपने हाथों से इस्तिंजा खाना साफ किया, ट्रेन का इस्तिंजा खाना। उसके बाद सरदार जी के पास आए कि इस्तिंजा खाना साफ हो गया है, आप जाकर अपनी जरूरत पूरी कर लें। उनको कदर की हालत थी लेकिन गंदगी की वजह से उनके लिए जाना दुश्वार हो रहा था। जरा तसव्वुर कीजिए, हमारे आप में इतनी जुरत है, हम आप ये कर पाएंगे? ये है मोहम्मद अरबी का नाम लेना, और ये है कुंतुम खैरा उम्मा के मिसबाह, तुम बेहतरीन उम्मत हो। हजरत उमर फरमाया करते थे सैयदुल कौमी खादिमुहुम, कौम का सरदार कौम का खादिम होता है। ये उम्मत तमाम उम्मतों की सरदार है, ये उम्मत तमाम इंसानियत की खादिम है, खिदमत करने वाली है। खिदमत कैसे करना है? आगे अल्लाह फरमा रहे हैं तअमुरून बिल मारूफ, उन्हें अच्छी बातों का हुक्म दो। कौन सी अच्छी बातें? हर वो चीज, हर वो बात जो दुनिया और आखिरत में इंसानों के लिए फायदेमंद हो, तो मैं उसकी तरफ उनको गाइड करना है, उनको मशवरा देना है, उनकी रहनुमाई करना है। वतनहौना अनिल मुनकर, हर वो चीज जो दुनिया और आखिरत में इंसानों के लिए नुकसानदेह है उससे उन्हें रोकना है, मना करना है। जिम्मेदारी समझ में आ रही है? ये मुसलमानों की ऐसी जिम्मेदारी है जो हर तरह के हालात में बाकी रहेगी। हम इस जिम्मेदारी से दस्तबरदार नहीं हो सकते। हमारा काम लोगों को फायदा पहुंचाना है,
जब ये हमारा काम है, हमारी ये जिम्मेदारी है, तो कोई हमको बुरा कहे हम पलट के उसको भी बुरा कहेंगे। अगर हमारे दिल में इस जिम्मेदारी का एहसास हो जाए कि हमारा काम दूसरों को फायदा पहुंचाना है, हम दूसरों से अलग है इस मामले में, हमारी जिम्मेदारी अलग है, कोई आके टीवी में आके हमें बुरा भला कहे, कोई हमारे खिलाफ जुबान दराज करे, कोई हमें उल्टा सीधा कहे, उल्टे सीधे भाषा दे, उल्टे सीधे बयान दे कि मुसलमानों का ये कर देंगे, मुसलमानों का वो कर देंगे, वो चाहे उसका काम देंगे, उसको पलट कर जवाब देना हमारा काम नहीं है, उसको पलट कर जवाब देना हमारा काम नहीं। हमारा काम क्या है? इंसानों की भलाई और मरना। वो बेचारा जहनी मरीज है, वो इस्लाम को नहीं पहचानता, उस तक रसूलुल्लाह की सच्ची तालीमात नहीं पहुंची। हमारी जिम्मेदारी है कि हम उस तक सही तालीमात पहुंचाएं। वो माने न माने, क्या अबू जहल के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम नहीं था कि ये ईमान नहीं लाएगा? क्या कुफारे मक्का के बारे में तय नहीं हो चुका था कि ये ईमान नहीं लाएंगे? बहुत सारे लोगों के बारे में रसूलुल्लाह को बतला दिया गया था, लेकिन फिर भी आप उनके पास जाते थे कि नहीं जाते थे? क्यों? उनको हिदायत देना, उनके दिल को नरम करना, ये किसका काम है? ये अल्लाह का काम है। हमारे काम क्या है? हमारा काम है उन तक सही बात पहुंचाते रहना। ये उम्मत रिजल्ट भी रिजल्ट नहीं है। अल्लाह क्या रिजल्ट नहीं पूछा जाएगा? अल्लाह के लिए पूछा जाएगा कि तुमने अपनी कोशिश की कि नहीं की, तुमने अपनी जिम्मेदारी अदा की कि नहीं की। आज जो इस मुल्क की सूरत हाल है, आज भी अगर मुसलमान खिदमत को अपनी जिम्मेदारी समझकर करना शुरू कर दे और मनहज की तकलीफ किए बगैर खाली इंसानी बुनियाद पर हर मुसलमान मर्द, हर जवान, हर बच्चा ये तय कर ले कि हमें अपनी जुबान से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचानी, हमें अपने हाथ से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचानी, हमें अपने किरदार से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचानी। यकीन मानिए, कोई कितने भी आपके खिलाफ प्रोपेगेंडा कर ले, 4 घंटे नहीं 24 घंटे टीवी में आपके खिलाफ गंदगी और खराबत निकालता रहे, आपके खिलाफ कितनी भी साजिशें कर ले, कितना भी कुछ कर ले, लेकिन अगर आपने इस जिम्मेदारी को अदा करने का एहसास अपने दिलों में पैदा कर लिया, आज नक्शा बदल जाएगा, आज तस्वीर बदल जाएगी। कुरान में अल्लाह ने ऐलान फरमाया है, वला तहिनू वला तहज़नू वअन्तुम अअलून। मुसलमानों, कुरान कह रहा है, कुरान अपनी बात नहीं बतला रहा हूं, अल्लाह का ऐलान है कि डरने की और घबराने की जरूरत नहीं, गम करने की जरूरत नहीं है। मुसलमानों, तुम मेरे लाडले नबी की उम्मत हो, हम तुमको जलील और रुस्वा नहीं होने देंगे, परेशान मत हो, ये आजमाइशें मेरी तरफ से है। वअन्तुमुल आलमून, कामयाबी और सरबुलंदी तुम्हारी मुकद्दर में लिखी जा चुकी है, दुनिया की कोई ताकत तुम्हें जलील और रुस्वा नहीं कर सकती, दुनिया की कोई ताकत तुम्हारा बार बार नहीं कर सकती। जब तक मुसलमानों पर जवाब आया है, अपनी गलतियों की वजह से आया है, अपनी जिम्मेदारी छोड़ने की वजह से आया है। इस बात को जहनों में बैठा लीजिए, ये उम्मत, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत है, सारी दुनिया एक तरफ हो जाए आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अल्लाह ने तय कर दिया है, दिन तुम मोमिनीन, तुम ईमानदार रहोगे, तुम अपनी जिम्मेदारी को अदा करने वाले रहोगे, तुम सबसे मुसलमान रहोगे, सारी दुनिया उल्टा लग जाए बाल के बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती, कामयाबी तुम्हारे मुकद्दर में है। दुनिया की इख्तदार दुनिया को नहीं दिया गया, दुनिया की कमान तुम्हारे हाथों में है। अल्लाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये दीन देकर भेजा है तमाम दीनों पर गालिब आने के लिए, इस दीन को गालिब आने ही आ रहा है। मुसलमानों, तुम अपनी जिम्मेदारी अदा करने वाले बन जाओ, तुम अपने दिल में दूसरों की खिदमत का जज्बा पैदा कर लो। ये माह रबीउल अव्वल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के नाम पर जो कुछ होता है, ये मोहब्बत बड़ी मुबारक, ये जज्बा बड़ा मुबारक।
लेकिन क्या इस रबीउल अव्वल में हमारे अंदर ये एहसास होता है कि हमारे किसी अमल से किसी को तकलीफ ना हो? पूरी पूरी रात हम तेज आवाज में डीजे बजा रहे हैं, भले उसमें नाच चल रही हो, भले उसमें हमद चल रही हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। एक जगह नाच का लफ्ज है कि सच्चा पक्का मुसलमान वो है जिसकी हाथ और जुबान से दूसरे मुसलमान और दूसरे इंसान महफूज रहे। क्या घरों में मरीज नहीं होते? क्या घरों में हमला खवातीन नहीं होती? क्या घरों में छोटे छोटे बच्चे नहीं होते? क्या घरों में ऐसे भी बुजुर्ग नहीं होते जिन्हें रात को नींद नहीं आती, जिन्हें नींद की दवा खाकर रहना पड़ता है? क्या मरीज नहीं होते? हमारे साउंड से उनको तकलीफ नहीं पहुंचती? हमने क्या नमूना पेश किया है दुनिया के सामने? अगर किसी और के त्योहार में चार दिन पांच दिन मुस्तकिल रात दिन लाउड स्पीकर चल रहा है तो हमें अपने घरों में तकलीफ होती है कि नहीं होती? और हमारे दिल में ये ख्याल आता है कि नहीं आता कि ये गलत हो रहा है, ऐसे नहीं होना चाहिए? ये कैसा त्योहार है जिससे दूसरे इंसानों को तकलीफ पहुंचे? लेकिन अगर हम भी वही करें तो उनमें और हर उम्मत में बेहतरीन रह जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसरा को फजूल खर्ची से मना फरमाया। इस महीने में रसूलुल्लाह के नाम पर काम फजूल खर्ची नहीं करते। मुझे बताइए कि जब बेरोजगारी अपने चरम पर हो, आपके शहर की एक बड़ी आबादी जो है कि जिसको जब एक वक्त का खाना मिलता है तो उसे ये नहीं मालूम होता कि हमें दूसरे वक्त का खाना मिलेगा कि नहीं मिलेगा। आपके शहर में एक बड़ी आबादी जो है जहां बच्चियां 35-35, 40-40 साल की उम्र को पहुंच गई हैं, लेकिन वसाइल न होने की वजह से वो कुंवारी बैठी हुई है। ऐसे माहौल में मुसलमान जो खैर उम्मत है वो लाखों रुपए सिर्फ रोशनी में और अच्छे सवारी में खर्च कर दे, क्या उन पर उनके दिलों पर छुरी नहीं चलती होगी कि सारी दुनिया ने हमें तनाव छोड़ दिया, हुकूमतें भी हमारी जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं है, हमारे पैसे भी हमारी जिम्मेदारी उठाने को तैयार नहीं है? मोहम्मद रसूलुल्लाह जो रहमतुल आलमीन थे, जो हर आलम के लिए रहमत लेकर आए थे, उनके मानने वाले खाली अपने शौक में लाखों लाख रुपए खर्चा कर रहे हैं और एक गरीब की बेटी कुमारी बैठी हुई है, एक गरीब सिर्फ अपने कर्ज की वजह से खेती करने पर मजबूर है, एक बच्ची उसकी शादी नहीं हो पा रही है, वो गलत रास्ता उठाने पर मजबूर हो रही है, हमारे आपके बारे में क्या तसव्वुर उसके जहनों में कायम होगा? क्या वो सोचेगा हमारे आपके बारे में? हमने क्या नमूना पेश किया है दुनिया के सामने कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, तो हमारे अंदर बड़ा एहसास जिम्मेदारी है, हमारे अंदर इंसानियत का जज्बा है, ये नमूना हमने पेश किया? फिर हम रोते हैं कि दुनिया मुसलमानों से नफरत कर रही है, मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो रहा है, रात दिन टीवी चैनल वाले मुसलमानों को बदनाम कर रहे हैं। इस बात को अपने जहनों से निकाल दीजिए, दुनिया की कोई ताकत न मुसलमानों को नुकसान पहुंचा सकती है, न मुसलमानों को बदनाम कर सकती है। आज अगर अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है कि हम मिली जुली आबादी में रहते हैं, जिन इलाकों में खालिस मुसलमान हैं उनको ये मौका मयसर नहीं है कि वो अपने किरदार से दूसरों के सामने सही इस्लाम पहुंचा सके, वहां तो सब मुसलमान हैं। ये नेमत उनको नहीं मिली, ये नेमत हमें आपको मिली है कि हम एक ऐसे शहर में ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां बड़ी तादाद में हमारे गैर मुस्लिम भाई हैं। हमने उनके सामने क्या तस्वीर पेश की है अपनी? मैं खुद इस बात का गवाह हूं और मुझे खुद इस बात का तजुर्बा है कि काम कराने में अगर कोई गैर मुस्लिम है काम करने वाला तो जरा ज्यादा इत्मीनान होता है। कारोबार में क्या मुसलमान इस चीज को लेकर बदनाम नहीं है कि मुसलमान होगा तो कारोबार में डंडी जरूर मारेगा? बदनाम नहीं। अभी 2016 की बात है, हमारे घर में कुछ तामीरी काम चल रहा था, जिनके यहां से सीमेंट आ रही थी वो मुसलमान बाशरा नेक आदमी, कुछ महसूस हुआ कि सीमेंट कम आ रही है,
बोरी तोलवाई गई, एसीसी सीमेंट थी, एक बोरी में 45 किलो निकला, आप सब जानते हैं 50 किलो से ज्यादा ही होता है। दूसरी तोलवाई गई, तीसरी तोलवाई गई, 10-12 बोरियां तोलाई और हर बोरी में 45 किलो सीमेंट थी। ये तस्वीर हम दुनिया के सामने पेश कर रहे थे। आप किसी मुसलमान दुकानदार के पास जाइए, कपड़े वाले के पास, एक थान निकलवाइए, दूसरा निकलवाइए, तीसरा निकलवाइए, 10 थान निकलवा लीजिए और बगैर लिए दुकान से निकल जाइए, हमें पसंद नहीं आएगा, पसंद नहीं आया उसका मुंह बन जाएगा। मेरा खुद का तजुर्बा है, एक गैर मुस्लिम की दुकान में गए चप्पल खरीदने के लिए, उम्र दराज बूढ़े थे, बगैर देखने में 60-65 साल की उम्र लग रही थी, एक चप्पल निकलवाई, दो निकलवाई, तीन निकलवाई, 5-6 चप्पलें देखी, पसंद नहीं आई, 10-15 मिनट उनसे जाया भी किया, उसके बाद क्या चचा चप्पल पसंद नहीं आ रही है, उन्होंने शुक्रिया अदा किया, कोई बात नहीं, फिर जब मौका हो तब आइएगा, और मुस्कुरा कर मुझसे किया। बताइए ऐसे लोगों के लिए दिल में नरमी पैदा हो भी नहीं होगी। सबसे ज्यादा गाली मुस्लिम महलों में बकी जाती है। आप निकल जाए 100 मीटर के 200 मीटर के एरिया में चलते हुए, अगर आपके कानों में गाली का कोई लफ्ज न पड़े तो आप बहुत बड़े खुशकिस्मत हैं। सबसे ज्यादा गंदगी मुस्लिम महलों में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नबी ने कहते चाहे इस सफाई आधा ईमान है, उस नबी के मानने वालों के महलों में सबसे ज्यादा गंदगी। मेरे भाइयों, ये उम्मत खैर उम्मत है, ये उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है, इस उम्मत को कोई ताकत नुकसान नहीं पहुंचा सकती। इस उम्मत को जब जब नुकसान हुआ है अपनी गफलत की वजह से हुआ है, अपनी नादानी की वजह से हुआ है। ये बात जहनों से निकाल दीजिए कि कोई और हमारा दुश्मन है और कोई और हमें नुकसान पहुंचा देगा। हाय क्या होगा, हाय क्या होगा, जो दिन में 5 में पड़ा अजानों में अल्लाह को कहे कि अल्लाह सबसे बड़े है, अल्लाह सबसे बड़े है, नमाजी भी कहे कि अल्लाह सबसे बड़े है, अल्लाह सबसे बड़े है, उस कौम के लोग अगर ये कहे कि फलानी की हुकूमत आ गई तो क्या होगा, फलानी 20 साल रहने तो क्या होगा, उस कौम के ऊपर ये शोभा देता है, उस उम्मत पर ये बात शोभा देती है। जब ये हमारा यकीन है कि दुनिया में पत्ता भी अल्लाह की मर्जी के बगैर नहीं हिल सकता, अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई हिंदुस्तान नहीं पहुंचा सकता, अगर पूरी हिंदुस्तान में पूरी दुनिया में हुकूमत मुसलमानों के हाथ में आ जाए और अल्लाह ने परेशान करने ही मिल दिया हो तो हमारी परेशानी को दूर कर देगा, और अगर अल्लाह ने इज्जत दी हो, अल्लाह ने कामयाबी दी हो, अल्लाह ने तरक्की दी हो, कोई कितना भी जोर लगा ले, कितना भी बड़ा से बड़ा दुश्मन आ जाए, क्या वो हमें नुकसान पहुंचा पाएगा? जिस कौम का ये अकीदा और ये ईमान हो वो कौम रात दिन होटलों में ये रोना रोए तो क्या होगा, वो कौम घरों में ये रोना रोए तो क्या होगा, वो कौम परेशानी का शिकार हो, उससे ज्यादा अफसोस की बात और कोई नहीं है। मेरे भाइयों, ये उम्मत खैर उम्मत है, ये अल्लाह के महबूब नबी की उम्मत है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की उम्मत है, इस जिंदगी की उम्मत की कामयाबी की जिम्मेदारी अल्लाह ने कुरान में ली है, आजमाइश का वादा भी अल्लाह ने कुरान में किया है, आजमाइशें आएंगी, आजमाइशों को बर्दाश्त कर अपनी जिम्मेदारी अदा करना और सारी इंसानियत की खिदमत करना, सारी इंसानियत को फायदा पहुंचाना और सब तक इस्लाम को सच्चा और सही तालीम पहुंचाना, यह हमारी जिम्मेदारी है। हम इस जिम्मेदारी को अदा नहीं करेंगे तो बेहैसियत होते चले जाएंगे। हजरत मौलाना अली मियां नकवी रहमतुल्लाह अलैह का आपको जुमला बताऊं, हजरत ने एक मौके पर फरमाया कि एक बीवी अगर अपने काम करना छोड़ देती है तो वो बेहैसियत हो जाती है, फिर घर में उसकी जगह नहीं होती, उसको डस्टबिन में डाल दिया जाता है। इस उम्मत का काम इंसानियत को फायदा पहुंचाना है, ये उम्मत अपना काम छोड़ देगी तो अल्लाह के नजर में भी बेहैसियत हो जाएगी, फिर अल्लाह इस उम्मत को भी डस्टबिन में डालकर दूसरी उम्मत में ले आएंगे। अगर कोई मशीन खराब हो जाती है तो इंसान उसको हटाकर नई मशीन ले आता है, अल्लाह ने इस उम्मत को एक पाव देकर भेजा है, अगर ये उम्मत इस
काम हम कई तरीके से नहीं करेंगे तो अल्लाह इस उम्मत को हटाकर नई उम्मत को लाएंगे जो फिर अल्लाह का काम सही तरीके से करेगी। इस बात को जहनों में बैठाइए, अपने नौजवानों के जहनों में बैठाइए कि उनके अंदर एहसास जिम्मेदारी पैदा हो। कोई हमें बुरा कहे, हमें बड़े पर उसको बुरा नहीं करना है। कोई हमें नुकसान पहुंचा दे, हमें बड़े पर उसको नुकसान नहीं पहुंचाना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मक्की जिंदगी में हमारे आपके लिए जो नमूना छोड़ा है, हमें इस नमूने को अपनाकर सीरत नबी, नबी की सीरत कुरान में कहा है कि तुम्हारे लिए बेहतरीन उस्वा और नमूना है। हम लाख जलसे कर ले, जब तक हम अपनी जिंदगी में नबी की सीरत को नहीं अपनाएंगे, सीरतुल नबी का हक सही तौर पर अदा नहीं हो सकता। और एक आखिरी बात, इस वक्त मुल्क बहुत अजीब और गरीब दौर से गुजर रहा है और इन हालात में मुसलमानों के पास बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत अपॉर्चुनिटी है। जिस वक्त मंडी में सामान दस्तियाब ना हो तो जिस कारोबारी के पास पहले से स्टॉक होता है उसको फायदा होता है कि नहीं होता? आज दुनिया जिस सिचुएशन से गुजर रही है इसका सॉल्यूशन किसी के पास नहीं, किसी के पास नहीं, किसी भी मजहब के मानने वाले के पास नहीं। सब परेशान हैं, उनकी कौम ने सबके हाल देख लिया, उनके दिल टूटे हुए हैं। चंद सालों पहले वो ये सोचते थे कि फलाने आ गए तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, कुछ नहीं हुआ, कारोबार खत्म हो गए, सब कुछ खत्म हो गया, उनके दिल टूटे हुए हैं। आपके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो तालीमात मौजूद हैं जो इन हालात में उनके मुश्किलों को हल कर सकती है। आपके पास माल मौजूद है स्टॉक में, अगर आज उस माल को आप मार्केट में निकाल दे तो जितनी मूल लागत कीमत आप लगाएंगे उस कीमत में वो खरीदने को तैयार है। हिंदुस्तान में दीन कैसे आया, इस्लाम कैसे आया? मिली जुली आबादी के जरिए से आया, डंडा लेकर कलमा नहीं पढ़ाया गया। मुसलमान आए, गैर मुस्लिमों के बीच में रहे, अच्छे अखलाक पेश किए, अच्छा किरदार पेश किया, नबी की सच्ची तालीमात पेश की, अल्लाह ने उनके दिल को नरम किया, वो इस्लाम के करीब होते चले गए, वो कलमा पढ़ते चले गए। आज इतनी बड़ी आबादी अपने इस मुल्क में मुसलमानों की, हमारे अकाबिर ने जो तकसीम वतन की मुखालफत की थी वो इसी बुनियाद पर की थी कि ये दीन दीन दावत है, ये उम्मत उम्मत दावत है, इस उम्मत का काम दूसरों को दावत देना है। और दावत सही मानों में तभी हम आएगी जब हम आपस में मिलजुल कर रहेंगे, प्यार मोहब्बत से रहेंगे। अगर आज अकाबिर बार बार ये ऐलान कर रहे हैं कि हमें नफरत को हराना है, हमें नफरत को हराना है, वो इस वजह से कि दुश्मन भी ये जानता है कि अगर माहौल साजगार होगा, इंतशार नहीं होगा, पुरान माहौल होगा, ये लोग आपस में मिलजुल कर रहेंगे तो जिस तरह हजार साल तारीख गवाह है कि जब तक ये मिलते रहे हैं तो मुसलमानों का असर दूसरों ने कबूल किया है। इस्लाम के अंदर जो कशिश है, वो अट्रैक्शन है कि दूसरा आदमी उसको कबूल करता है। अगर ये दोनों मिलजुल कर बैठ गए और मिलजुल कर रहने लगे तो सारे हिंदुस्तान के लोगों के अंदर इस्लाम की मोहब्बत पैदा होने लगेगी। लिहाजा माहौल ऐसा बनाओ ये करीब ही ना होगी, उसको ये मालूम है। हमारे अकाबिर की नजर में वो सारी चीजें हैं, इसलिए हमारी आपकी जिम्मेदारी है, हम आपकी हद तक अपनी कोशिश करें कि हमें मुल्क में माहौल खराब होने नहीं दे रहे। ये हमारी जिम्मेदारी भी है और ये हमारी जरूरत भी है। अगर वो आग लगा रहे हैं, लिंचिंग कर रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, नफरत की बातें कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि हम भी पलट कर करें। हमारी जरूरत है कि मुल्क का माहौल पुरअमन हो ताकि उन तक दीन की सही और सच्ची तालीमात पहुंचे, ताकि उनकी परेशानियों का हल मिल सके। आप भी यह है करने करनेल जेल के नौजवान कि दुनिया इधर की अंधेर हो जाए, कोई कुछ भी कर ले, इतना बिगाड़ दे, हमें अपनी जात से माहौल बनाना है, माहौल बिगाड़ना नहीं है, तो इंशाअल्लाह आज नक्शा बदल सकता है। और सीरतुल नबी का आज के दौर में जो सबसे बड़ा पैगाम है वो यही पैगाम है कि इंसानों को इंसानों से जोड़ा जाए, नफरत को खत्म किया जाए, मोहब्बत की फिजा आम किया जाए, लोगों की दुख दर्द में
भी शरीक हुआ जाए, अच्छे अखलाक पेश किए जाए, इस्लाम की सही तालीमात पेश की जाए। और ये काम हमारा आपका है, इस सीरत नबी और सीरत सहाबा के जलसे के हवाले से आज हर हर घर ये आइए करके उठे, ये जैसे लेकर उठे, आज हम अपनी सोच बदलेंगे, अपने आप को दूसरों के लिए नफाबक्श बनाएंगे, दूसरों के लिए फायदेमंद बनाएंगे, फिर दुनिया क्या कह रहा है हमें उसकी परवाह नहीं करनी। हुकूमतें लाना, हुकूमतें ले जाना, लोगों के अंदर मोहब्बत पैदा करना, नफरत डालना, ये अल्लाह का काम है। अल्लाह का काम अल्लाह पर छोड़ दें। जो हमारा काम है उखरियत लिन्नास, इंसानों को फायदा पहुंचाना, तामिरे नबी मारूफ, अच्छे कामों का हुक्म करना, वतन हर वाली मिलकर बुरे कामों को रोकना, हमें अपना काम करना है। जब हम अपनी जिम्मेदारी अदा करने वाले बन जाएंगे तो कुरान में अल्लाह ऐलान फरमा रहे हैं, वला तहिनू वला तहज़नू, न गम करने की जरूरत है, न डरने की जरूरत है। अंतुमुल आलमून, मुसलमानों यकीन कर लो तुम ही कामयाब होगे, कोई तुम्हें नाकाम करने वाला नहीं है। कुरान की रोशनी में सीरत के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ये अकीदा, ये यकीन हमारे दिलों में बैठा दे, और जो नादानियां हम अब तक करते चले आए हैं हमें उन नादानियों से तौबा करके, जो हमारी जिम्मेदारी है, जो हमारा मंसब है, हमें उस पर सही मानों में कारबंद होने की तौफीक अता फरमाए। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ करनीलगंज के लोगों को, यहाँ के नौजवानों को, यहाँ के बुजुर्गों को। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपने बुजुर्गों की इस विरासत को कायम कर रखा है, और कयामत तक इंशाअल्लाह इसी तरह से ये प्रोग्राम होते रहेंगे, उलमाए किराम यहाँ आते रहेंगे, हम उनकी मेजबानी करते रहेंगे और इसी तरह अपने इलाके का नाम रोशन करते रहेंगे। अल्लाह ताला जो हजरात जो अहबाब हमारे दुनिया से गए उनकी मगफिरत फरमाए, उनकी कब्रों में जाकर उनको ये खुशखबरी पहुंच जाए, अनवार साहब को, मुफ्ती मंजूर साहब को, मानव सोना साहब को, या दीगर जो भी अफराद इस महल्ले से चले गए माजी करीब में या उससे पहले, अल्लाह पाक फरिश्तों के जरिए उनको मुत्तला फरमाए कि आपने बच्चे आप जिन लोगों को पीछे छोड़कर आए हैं उन्होंने आपके पैगाम को भुलाया नहीं है, वो आपके पैगाम को याद किए हुए हैं और उस पैगाम को दुनिया तक पहुंचा रहे हैं ताकि उनकी रूहें भी मसरूर हो जाए। और अल्लाह तआला हमें उनके लिए बार बार मिसाल सवाब करने और दुआएं मफरत करने वाला बनाए, और इन जलसों का सवाब अल्लाह उनकी बाबरकत रूहों को भी पहुंचाए। अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक दे, आपको भी अमल की तौफीक दे। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुरूद शरीफ पढ़ने में कसर से दुआ करो।